भारत की इस जगह पर दुनिया की कोने कोने से आकर हर साल लाखों लोग इकट्ठा होते हैं। कई लोग यहाँ सिर्फ एक मकसद से आते हैं, माँ का दर्शन करने और आशीर्वाद पाने। और ये वो पवित्र स्थल है जो उत्तराखंड के चंपावत जिले में स्थित माँ पूर्णागिरि का मंदिर, जो 108 सिद्ध पीठों में से एक माना जाता है।